हाय एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। आज हम बात करेंगे एक बहुत ही इफ़ेक्टिव और ट्रेडिशनल होम रेमेडी के बारे में जो आपको कफ और कोल्ड से राहत दिलाने में मदद करेगा। आज हम बनाएंगे एक हर्बल काढ़ा जो आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करेगा और आपको सर्दी जुकाम से क्विक रिलीफ देगा। तो चलिए शुरू करते हैं। टू मेक दिस काढ़ा यू विल नीड जस्ट अ फ्यू सिंपल इंग्रेडिएंट्स। लेट्स सी व्हाट वी नीड। सबसे पहले एक पैन में हम डालेंगे 2 गिलास पानी और इसे गर्म करेंगे। जब पानी थोड़ा गर्म हो जाए तब हम इसमें डालेंगे जिंजर का पेस्ट, 4 से 5 लौंग डालेंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच दालचीनी का पाउडर। बाद हम डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 चम्मच अजवाइन। नेक्स्ट हम इसमें ऐड करेंगे कुटी हुई काली मिर्च। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच काला नमक। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 टुकड़ा गुड़ का। यदि आपके पास पुराना गुड़ है तो वो बहुत ही अच्छा माना जाता है, तो आप उसे ऐड करिए, और यदि वो नहीं है तो आपके पास जो भी गुड़ अवेलेबल है आप वो डाल सकते हैं। अब हम इसमें तुलसी के पत्ते डालेंगे। तुलसी ना सिर्फ एक नेचुरल इम्यून बूस्टर है बल्कि ये आपके लंग्स को भी क्लीन करता है और इन्फेक्शन से लड़ता है। अब इस मिक्सचर को 5 से 7 मिनट तक अच्छे से बॉईल होने देना है ताकि सभी इंग्रेडिएंट्स के न्यूट्रिशंस पानी में मिक्स हो जाएं। अब आप देख सकते हैं कि काढ़ा अच्छे से बॉईल होने लगा है। इसे तब तक उबालते रहिए जब तक कि 2 गिलास पानी आधा ना रह जाए। तो देखिए अब काढ़ा अच्छे से बॉईल हो गया है। इसे हम छान लेते हैं। तो ये रहा आपका काढ़ा। इतना इजी और इफ़ेक्टिव है, राइट? इससे आप दिन में 2 बार सुबह और शाम ले सकते हैं और कफ एंड कोल्ड से जल्दी राहत पा सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। और हाँ, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको मेरे सारे नए वीडियोस मिल सकें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। स्टे हेल्दी एंड स्टे सेफ। सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।